हेलो दोस्तों, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको दिखाऊंगा बोट का जो ये स्पीकर है, इसका जैक चेंज करेंगे। आज यूट्यूब पे कोई वीडियो था नहीं, तो मैं सोचा चलो वीडियो बना के डाल दे। जो भाई लोग को दिक्कत हो रही है वो आसानी से हो जाएगा। ये खोलना तो बड़ा मुश्किल है, पर फिर भी मैंने पहले कर रखा है, तो मैंने कहा वीडियो है नहीं कोई, तो चलो डाल देते हैं। आज मैं आपको दिखाता हूँ कैसे होगा ये जो पैनल है बहुत हार्ड है। इसको थोड़ा है ना प्यार से खोलना पड़ेगा आपको। आराम आराम से है ना, चारों साइड से खुल जाता है। यहाँ पे लॉक होता है, लॉक खुल जाएगा ना तो आराम से खुल जाएगा ये। उसके बाद आराम आराम से खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। खुल ही नहीं रहा भैया, खुल जा। Come on, just do it। खुल गया, इतनी मेहनत के बाद खुला ये। इसके बाद ये जो प्लास्टिक है ना, इसको प्यार से चिपका होता है। इसको आराम आराम से ना पलटे से आप निकाल लेना, इसको आराम से निकल जाएगा ये। पर ये जो नीचे रबर है ना, इसको बड़ा प्यार से खोलना, क्योंकि रबर फट जाता है। थोड़ा आराम आराम से ना खोलना है इसको। चिमटी से तो खोलना मत, पलटे से ही खोलना, नहीं तो फिर छेद हो जाएगा इसमें, तो स्पीकर फट सकता है। आराम से खुल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, पर सही से आपको खोलना पड़ेगा। इधर से भी ऐसे खोल लेना जैसे उधर से खुला है। खुल जाएगा आराम से। इसके बाद ये पेंच खोल लेना, जो आप ये सामने पेंच है ना, सारे पेंच खोल लेना। उधर भी पेंच है। पेंच खोलने के बाद ये आराम से बाहर आ जाता है स्लाइड करके ही। उसके बाद यहाँ भी पेंच है, काफ़ी सारा पेंच है इसमें। इसको है ना कस के खींचना पड़ेगा आपको। आराम आराम खींचोगे ना कस के, क्योंकि ये बहुत हार्ड होता है यहाँ पे। यहाँ से खींचने में हल्का सा आप लिक्विड डाल सकते हो, ग्लू रिमूवर वाला, ताकि खोलने में आसानी होगा। मैंने तो पहले भी इसको खोल रखा है, इसलिए मेरे को ज़्यादा दिक्कत हो नहीं रहा है। बाकी फर्स्ट टाइम जब खुलेगा ना तो फिर दिक्कत करता है इसमें। ये सेकेंड टाइम खुल रहा है, इसलिए थोड़ा आसानी से खुल गया ये। तो देख लेना आप लोग। वैसे ज़्यादा जोर मत लगाना, क्योंकि है तो प्लास्टिक का ही, कुछ दिक्कत हो जाए तो फिर सही नहीं। मैंने लिक्विड डाला थोड़ा सा। पूरी ताकत लगाना पड़ रहा है जब ज़्यादा खुल रही है। खुल गया ये। अब स्पीकर का तार हटा लेना यहाँ से। अरे मुझे से यार आप मुझे दोनों तार हटाने के बाद स्पीकर का ये खुल जाएगा। ये खुल गया। अब ये जैक वाला सेक्शन है, इसको खोलेंगे। अब यहाँ भी पेंच लगा है, पेंच खोलना पड़ेगा आपको। 4 पेंच होता है यहाँ पे भी। यहाँ का पेंच है ना, आपको थोड़ा सही से खोलना पड़ेगा, क्योंकि पेंच है ना फ्री हो जाता है तो खोलने में दिक्कत होता है। थोड़ा प्रेस करके है ना, तब जाके खुलेगा ये। देख लेना आप लोग। यहाँ भी चिपका होता है, इसको भी खोलना पड़ेगा ये तो, क्योंकि ये स्पीकर थोड़ा बहुत हल्का फुल्का वाटर प्रूफ है ना, इस चक्कर में ये हार्ड चिपका होता है। यहाँ कनेक्टर निकल जाएगा आराम से। कनेक्टर पे भी इतना ग्लू लगा रहता है ना, जल्दी कनेक्टर निकलता भी नहीं है। कनेक्टर निकाल दिया, पूरा पोर्ट बाहर आ गया। अब इसका जैक चेंज करते हैं। चलो
जैक चेंज करके वीडियो में आते हैं दोबारा। तो जैक चेंज कर दिया भैया इसका। अब इसमें जैक का जो प्रिंट है ना, प्रिंट एक भी नहीं था, तो मैंने इसमें जंपर लगाया है। सेकंड वाले पॉइंट से ना इसमें जंपर मारा है, तब जाके चार्जिंग का जुगाड़ हुआ है, नहीं तो ये पूरा कोड चेंज करना पड़ता। तो मैंने कर दिया है, अब पैक करके आपको दिखाते हैं, चेक करवाते हैं अभी। बाकी कोई भी दिक्कत आए तो आप कमेंट कर सकते हो, हेल्प पूरा मिलेगा आपको। अभी मैं चार्ज करके दिखाता हूँ आपको। देखो ये लगा है, ये देखो वाइट लाइट ब्लिंक कर रहा है, मतलब चार्ज हो रहा है। अभी ऑन करके भी देखते हैं इसको, पैक करेंगे। जब पैक कर दिया, अब